أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا. فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا. أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا. وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله. ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسهم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم. ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما. ولهديناهم صراطا مستقيما. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعمه الله عليهم فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. ترجمة.
क्या आपने उन्हें नहीं देखा जिनका दावा तो ये है कि जो कुछ आप पर और जो कुछ आपसे पहले उतारा गया है उस पर उनका ईमान है, लेकिन वो अपने फैसले गैर अल्लाह की तरफ ले जाना चाहते हैं, हालांकि उन्हें हुक्म दिया गया कि शैतान का इनकार करें। शैतान तो ये चाहता है कि उन्हें बहका कर दूर डाल दे। उनसे जब कभी कहा जाए कि अल्लाह के नाजिल करदा कलाम की और रसूल की तरफ आओ, तो आप देख लेंगे कि ये मुनाफिक आपसे मुंह फेर कर रुक जाते हैं। फिर क्या बात है कि जब उन पर उनके करतूत के बायस कोई मुसीबत आ पड़ती है तो फिर ये आपके पास आकर अल्लाह की कसमें खाते हैं कि हमारा इरादा तो सिर्फ भलाई और मेल मिलाप ही का था। ये वो लोग हैं कि उनके दिलों का भेद अल्लाह पर बखूबी रोशन है। आप उनसे चश्म पोशी कीजिए, उन्हें नसीहत करते रहिए और उन्हें वो बात कहिए जो उनके दिलों पर घर करने वाली है। हमने हर रसूल को सिर्फ इसीलिए भेजा कि अल्लाह के हुक्म से उसकी फरमान बरदारी की जाए, और अगर वो लोग जब उन्होंने अपनी जानों पर जुल्म किया था तेरे पास आ जाते और अल्लाह से इस्तग़फ़ार करते और रसूल भी उनके लिए इस्तग़फ़ार करता, तो यकीनन वो लोग अल्लाह को माफ करने वाला मेहरबान पाते। सो कसम है तेरे परवरदिगार की, वो ईमानदार नहीं हो सकते जब तक कि तमाम आपस के इख्तलाफ में आपको हाकिम ना मान ले। फिर जो फैसले आप उनमें कर दें उनसे अपने दिल में किसी तरह की तंगी और नाखुशी ना पाए और फरमान बरदारी के साथ कबूल कर लें। और अगर हम उन पर ये फर्ज कर देते कि अपनी जानों को खतल कर डालो या अपने घरों से निकल जाओ, तो उसे उनमें से बहुत ही कम लोग बचा लाते। और अगर वो वही करें जिसकी उन्हें नसीहत की जाती है, तो यकीनन ये उनके लिए बेहतर और बहुत ज्यादा मजबूती वाला हो, और तब तो उन्हें हम अपने पास से बड़ा सवाब दें और यकीनन उन्हें राह रास्त दिखा दें। और जो भी अल्लाह की और रसूल की फरमान बरदारी करे वो उन लोगों के साथ होगा जिन पर अल्लाह ने इनाम किया है, जैसे नबी, सिद्दीक और शहीद और नेक लोग। ये बेहतरीन रफीक है, ये फजल अल्लाह की तरफ से है और काफी है अल्लाह जानने वाला। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله انسان کو زندگی گزارنے کے جو طریقے ہیں انسان جس قسم کے ہوتے ہیں اور کون سے لوگ کہاں کہاں کس حال میں کیا کیا حرکتیں کرتے ہیں یہ تمام چیزیں اللہ تبارک و تعالی نے قرآن میں تفصیل کے ساتھ بتا دی تاکہ بندہ حق اور باطل کا فرق کر سکے ایمان کے اوپر استقامت کے ساتھ چل سکے الحمدللہ آج کے اس سورت کے کنٹینیوشن میں سورت النساء کے کنٹینیوشن میں جو آج ہم پڑھ رہے ہیں انشاءاللہ تو یہ بھی ہمارے لیے الحمدللہ باعث برکہ ہے یہ بھی ہم الحمدللہ ہمارے لیے بہت ہی بہترین باتیں ہیں جو کہ ہم سیکھنے پر ہمارے ایمان کی اصلاح ہم کر سکتے ہیں ہمارے ایمان میں برکہ لا سکتے ہیں ایمان کی اصلاح کر سکتے ہیں انشاءاللہ کیونکہ یہاں سے جو شروع ہو رہا ہے آج کے رکوع سے جو شروع ہو رہا ہے ٹاپک وہ منافقین کے بارے میں اس کے بارے میں میری بہنوں آج سے شروع ہو رہا ٹاپک وہ منافقین کے بارے میں منافقین کی جو حرکتیں تھیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے منافقین سے خطاب کرتے ہوئے یہ نہیں کہا کہ یا ایھا المنافقون بلکہ یا ایھا الذین آمنوا ہی کہا کیونکہ ایمان والوں میں ہی منافق پائے جاتے ہیں ایمان والوں میں ہی منافق پائے جاتے ہیں تو منافقین سے اللہ تعالیٰ نے کیسے خطاب کیا یا ایھا الذین آمنوا سے خطاب کیا اے لوگوں جو ایمان لائے ہو ایمان لاتے ہوئے بھی تمہارے اندر نفاق ہے ایمان تمہارے اندر ہوتے ہوئے بھی تمہارے پاس نفاق ہے یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کے اوپر واضح کیا تو یہاں پر آپ دیکھیں گے انشاءاللہ یعنی ہم آیتیں پڑھ رہے تھے الحمدللہ ابھی آپ نے ترجمہ و تلاوت و ترجمہ دو بھی سنا تو یہاں سے جو شروع ہو رہا ہے ٹاپک منافقین کا تو کافی لمبا یعنی بہت دور تک یہی ٹاپک ہے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے لیے اس میں آسانیاں عطا فرمائے اور مشکلات سے ہمیں نکالے اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں
कहने और सुनने से ज्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए। अल्लाहुम्मा बारिक ली वलकुम, आमीन या रब्बल आलमीन। तो पहली आयत में यानी सूरह निसा की जो हमने आयत नंबर 60 से तिलावत किया है, अलम तरा, अब अल्लाह ताला बोल रही कि देखो, क्या तुमने देखा इसे लोगों को, आ क्या लम नहीं, तरा तुमने देखा, क्या तुमने नहीं देखा, इलल लदीना, उन लोगों की तरफ जो यज़अमूना, ज़ाम करते हैं, ज़ाम यानी दावा, दावा करते हैं, अन्नहुम के वो, आमनू, ईमान लाए, बिमा उन्ज़िला इलैक, ए नबी जो आपकी तरफ नाजिल हुआ उस पर ये ईमान लाए, वमा उन्ज़िला मिन क़ब्लिक, और आपसे कबल जो किताबें नाजिल हुई उस पर भी इनका ईमान है, युरीदुना, वो लेकिन वो चाहते हैं कि अन यतहाकमु इला तागूत, दावे तो कर रहे हैं कि आपके ऊपर जो नाजिल हुआ ए नबी हम ईमान ला रहे हैं, आपसे पहले भी जो नाजिल हुआ उस पर भी हमारा ईमान है, लेकिन इनका मामला ये है कि ये अपने फैसले कराने के लिए किधर जाते हैं, वो लेकिन वो अपने फैसले गैर अल्लाह की तरफ ले जाना चाहते हैं, यानी तागूत के पास जाकर उसका फैसला कराते हैं, अपने मामलात का फैसला तागूत की तरफ जाकर कराते हैं, जबकि उन्हें हुक्म दिया गया था कि तुम जो भी तुम्हारे मामलात हो किस तरफ लौटाना है, जैसा कि हमने पढ़ा था कल, या ये लदीन आमनु, ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, अगर वाकई में तुम ईमान वाले हो तो अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, अल्लाह और उसके रसूल की फर्माबरदारी करो, अल्लाह और उसके रसूल की फर्माबरदारी करो, जो रसूल तुम्हें दे खुशी खुशी ले लो, वमा अताकुम रसूल फखुजूहु वमा नहाकुम अन्हु फंतहु, जिस चीज को अल्लाह तुम्हें यानी अल्लाह और उसके रसूल जिस चीज का तुम्हें हुक्म दे उसको लो, वमा नहाकुम अन्हु फंतहु, अब किसी चीज से तुमको रोका जा रहा है तो उससे रुक जाओ, यानी बार बार कुरान में अलग अलग अंदाज में अल्लाह तबारक व तआला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म मानने का हुक्म दिया, अल्लाह ताला के हुक्म मानने का अतीउल्लाह कहा, अतीउर रसूल कहा, लेकिन ये लोग क्या करते थे, जुबानों से तो दावा करते थे, यज़अमूना, वो दावा तो करते थे, जुबानों से दावा करते थे कि हम अल्लाह उसके रसूल पर ईमान लाते हैं, किताब पर ईमान लाते हैं, लेकिन अपने फैसले तागूत से कराते थे। अल्लाह अकबर। अब देखिए हम अपने ईमान को इस क्या कहते हैं कि इस आयत की रोशनी में चेक करेंगे, मेरी बहनों हम अपने ईमान को इस आयत की रोशनी में चेक करेंगे कि अल्लाह तबारक व तआला ने जो मुनाफिकीन के बारे में कहा कि उनका हाल ये है कि वो कहते तो हैं जबान से कि कुरान पर हमारा ईमान है, ऐ नबी आप पर जो नाजिल किया गया कलाम किताब उस पर हमारा ईमान है, लेकिन वो फैसले अपने करते तागूत से। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, बहुत खतरनाक बात है मेरी बहनों। आज हम भी, हम में से कई लोग इल्ला माशाल्लाह चंद लोग ऐसे हैं जो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला की किताब के मुताबिक ही अपने फैसले करते हैं, जिंदगी का मामला का हर फैसला अल्लाह की किताब के मुताबिक करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कहे के मुताबिक करते हैं। अल्लाह ताला मुझे और आप सबको उनमें से बना दे यारब, जो जबानी दावा नहीं करते बल्कि अमलन भी साबित करते हैं कि वो ईमान वाले। अब अल्लाह ताला उन लोगों की तरफ बता रहा है कि क्या तूने देखा उन लोगों को जो जाम करते हैं, दावा तो करते हैं कि वो ईमान लाए, लेकिन अपने फैसले तागूत से अपने फैसले यानी गैर अल्लाह की तरफ जाते हैं फैसले कराने के लिए। अब गैर अल्लाह में तागूत में तमाम चीजें हैं, जैसे कि इससे पहले भी मैंने कहा था, तागूत अल्लाह के अलावा जिसकी बंदगी की जाती है, अल्लाह के अलावा जिसकी फरमाबरदारी की जाती है, अल्लाह ताला के अलावा जिसके पास फैसले लेकर जाते हैं हम, अल्लाह ताला को बाजू रख के दूसरों का फैसला लेते हैं, तो शैतान की शक्ल में हो, चाहे वो बुत की शक्ल में हो, चाहे वो काहिनों की शक्ल में हो, चाहे वो जादूगरों की शक्ल में हो, चाहे वो किसी भी शक्ल में हो, लेकिन तागूत कैसा होता है, अल्लाह के मनाफी वाली बात, यानी अल्लाह आपको एक हुक्म देता है कि तुम्हें ये करना है, ये करना है, डूज एंड डोंट्स अल्लाह सुब्हान तआला ने बता दिए, क्लियरली मेंशन कर दिया गया, उसके बावजूद अगर कोई बंदा तागूत की तरफ जाए, दूसरे फैसले करता है जिंदगी के मामले में, हर वो मामले में हमें फैसला करना होता है, बच्चा पैदा होने से लेके उसके बड़े होने तक उसके स्कूल का फैसला, उसकी जिंदगी में उसका नाम से शुरू होता है, नाम जब वो पैदा होता है तो वो पैदा होते वक्त उसके नाम से शुरू होता है कि कौन सा फैसला करना है, नाम रखने का भी। तो हम देखें हम कि अल्लाह और उसके रसूल का क्या हुक्म है उसमें,
यानी मुझे ये पसंद है, तुझे वो पसंद है, बाप को ये पसंद, दादा को ये पसंद है, नानी की, सब के झगड़े चलते रहते, हमारी पसंद का नाम, उनकी पसंद का नाम, इनकी पसंद का नाम, अल्लाह की क्या पसंद है वहां से हम देखना शुरू करेंगे तो हमारी जिंदगियों में, हमारी औलाद की जिंदगियों में बरकत आएगी, हमारी जिंदगियों में, हमारी औलाद की जिंदगियों में बरकत आएगी। कि क्या करूं तो कैसे करूं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या हुक्म दिया अकीदे के ताल्लुक से, मुख्तलिफ किस्म के अहकामात जो अल्लाह तबारक तआला ने एक इंसान की पैदाइश से लेकर उसके मरने तक के तमाम चीजें दे दी है मेरी बहनों, तो ये चीज हमें भूलना नहीं है, ये चीज हमें भूलना नहीं है, हमें देखना है कि अल्लाह तबारक तआला ने हमारे लिए क्या फैसला किया। हमें जरूरत नहीं है ताकूत के पास जाने की, अल्लाह के अलावा किसी के पास जाने की आपको जरूरत नहीं है, किसी दर पे आपको खटखटाने की जरूरत नहीं है, या फिर किसी की लागलोजी के लिए, किसी की पसंद के लिए, किसी की मोहब्बत में आपको अपने आप के ईमान को बेचना नहीं है आपको। जैसे कि अल्लाह ताला फरमाता है वल्लदीना आमनु अशद्दु हुब्बन लिल्लाह, ईमान वाले तो वो होते हैं जो शदीद मोहब्बत अल्लाह से करते हैं, ईमान वाले तो वो होते हैं वल्लदीना आमनु अशद्दु हुब्बन लिल्लाह, अगर हम ईमान वालियां हैं तो हम शदीद मोहब्बत अल्लाह से करेंगे और अल्लाह के हुक्म के मुताबिक अपनी औलाद के फैसले करेंगे, बच्चा पैदा होने से लेकर उसके मरने तक, यानी बच्चा पैदा हुआ उसके बाद बड़ा होता है, उसके बाद शादी ब्याह का मामला आता है, स्कूल का मामला आता है कि कहाँ एडमिशन कराएं, कैसे माहौल में उसको भेजें, उसके बाद फिर बारी आती है तो बच्चे के निकाह के लिए, लड़की हो या लड़का उसके निकाह के लिए, तो उसके सिलेक्शन में अल्लाह का क्या हुक्म है, उसके सिलेक्शन में लड़का और लड़की के निकाह के सिलेक्शन में अल्लाह और उसका रसूल क्या फरमाता है, फिर उनके साथ मामलात यानी ससुराल वालों के साथ मामलात, रिश्तेदारों के साथ मामलात, हर वो किस्म के फैसले अल्लाह तबारक तआला ने कर दिए। अब बंदा है कि इसके बावजूद फैसले लेने के लिए यहाँ वहां जाता है, भटकता है, उनसे पूछते हैं, इनसे पूछते हैं, हम ये क्या करें, वो क्या करें, उन्होंने बहुत तरक्की कर लिए थे ना, उनके चाल पर हम भी चलेंगे, फलां फलां से पूछ लेंगे, वो जादूगरों से पूछ लेंगे, काहिनों से पूछ लेंगे, वो हमें मंत्र पढ़ के बताएंगे कि कौन सा क्या किस रुख में हमें ले जाना है, क्या करना है, नऊज़ु बिल्लाह। या फिर इस्लाम के मुताबिक हमारे फैसलों में अगर कोई कजी महसूस होती है तो फौरी क्या करते हैं, जाकर किसी और तरफ ढूंढते हैं कि वो मामला कर लेंगे। एक वकील साहब से एक मरतबा ऐसी पूछा मैंने कि हिंदुस्तान में मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का भी है ना, तो कोई मतलब वो लोग आते हैं आपसे पूछते हैं कि इस्लाम के कानून के मुताबिक हमें फैसला करना है, तो वो कह रहे थे कि बहन ऐसे कई लोग हैं जो आकर हमें ये कहते हैं कि हमें शरिया लॉ से नहीं करना है फैसले, इंडियन लॉ से करना है। क्यों? क्योंकि शरिया लॉ में उनके खिलाफ हो जाएगा, शरिया लॉ में करेंगे तो उनके खिलाफ हो जाएगा फैसला, लिहाजा बोलते कि नहीं इंडियन लॉ में हमें जाना है, शरिया लॉ में हमें नहीं जाना है। मतलब साफ बात ये कि हमें अल्लाह की फरमा बरदारी नहीं करना है, हमें ताहूत के पास से लेना। अब मैंने कहा अल्लाह के अलावा जितने सारे ताहूत है, अल्लाह का हुक्म मौजूद है, उसके सामने किसी कॉन्स्टिट्यूशन की किसी चीज की हमारे हमारे अंदर कोई अहमियत नहीं हो तभी हमारा ईमान मुकम्मल है। अल्लाह के हुक्म के अपोजिट कोई चीज जा रही है, अल्लाह के हुक्म के खिलाफ कोई चीज जा रही है, चाहे दुनिया का किसी का भी बड़े से बड़ा कानून हो, लेकिन हमें उसे तस्लीम नहीं करना है अगर वो अल्लाह के हुक्म के मुताबिक ना हो, अल्लाह के हुक्म के अपोजिट में जा रहा है, अल्लाह के हुक्म के अपोजिट में जा रहा है तो वो हमें मानना नहीं है। अब ये बंदा नऊज़ु बिल्लाह उम्मत मुस्लिमा में आज भी कई ऐसे लोग हैं जो कहते हैं कि जाम करते हैं, दावा करते हैं कि हम ईमान वालियां हैं, दावा करते हैं कि ईमान वाले हैं, कुरान पर ईमान रखती हैं, लेकिन अपने जिंदगियों के फैसले हम गैर अल्लाह की तरफ ले जाते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने का एक मशहूर वाकया जो आप लोगों ने सुना होगा, एक यहूदी आया था अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, एक मुसलमान और यहूदी दोनों में झगड़ा हो गया था, मुसलमान और यहूदी दोनों में झगड़ा हो गया था, लेकिन मुसलमान गर था, यहूदी हक पर था, तो वो दोनों अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, तो जाहिर बात है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंसाफ के साथ फैसला करते हैं, इंसाफ के साथ आपने फैसला यहूदी के हक में दिया, यहूदी के हक में फैसला दिया, मुसलमान के हक में फैसला नहीं दिया क्योंकि वो गलत था, बोले कि तुम गलत हो, यहाँ पर तुम्हारे हक में फैसला नहीं है। अब उसको एक बेचैनी हुई, वो बोला कि वो मुसलमान मुनाफिक था, उसके दिल में निफाक था, उसको उसको चाहिए था कि उसके हक में फैसला हो, तो उसने क्या किया, हजरत उमर फारूक के पास उस फैसले को ले गए, क्योंकि
क्योंकि उस वक्त मदीने में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु को भी ये इजाजत दी थी कि आप भी फैसले कर सकते हैं, कुरान हदीस की रोशनी में आप भी फैसले कर सकते हैं, यानी आपके मुआविन थे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुआविन थे, मददगार थे, कौन? हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु, इस इन मामलात में कि आपको फैसले करना है। अब जब ये यानी हालांकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास फैसला हो चुका था, लेकिन फिर भी वो शख्स क्या किया गया, कहाँ गया, कहाँ गया? हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु के पास, और बोला कि चलो उस यहूदी को बोला कि चलो अब यहाँ पर भी जाएंगे, एक मरतबा फैसला कर लेंगे। तो वो यहूदी ने जाते ही उमर रज़ी अल्लाह अन्हु से कह दिया कि देखो ये फैसला अभी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे हक में किया है। तो हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु उस शख्स से पूछे कि क्या तूने क्या ये बात सच कह रहा है ये यहूदी, क्या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ये फैसला हो चुका? तो उस मुसलमान ने कहा कि हाँ हो चुका। तो हजरत उमर फारूक सीधा गए, तलवार लाए, उसकी गर्दन उड़ा दी। किसकी? जो अपने आप को मुसलमान कह रहा था उसकी गर्दन उड़ा दी। तो सारे मदीने में खलबली मच गई, लोग पुकारने लगे कि देखो एक उमर ने एक मुसलमान को कत्ल कर दिया, अब उसकी दैयत में, यानी मुसलमान को कत्ल करना गुनाह कबीरा है ना, और उसके रिवेंज में क्या किया जाता है इस्लामी कानून में, कत्ल का बदला कत्ल है। अब वो मामला अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु को बुलाया और पूछा कि ये क्या है कि क्या तुमने एक मुसलमान को कत्ल कर दिया? तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु कहने लगे कि ए अल्लाह के रसूल, ए अल्लाह के रसूल, ये मुनाफिक ने क्या किया, ये मुसलमान नहीं, ये मुनाफिक है, और इसका निफाक इस हद तक बढ़ चुका, कुफर की हद तक, कि वो उसने आपके फैसले को नहीं माना, लिहाजा वो मोमिन नहीं है, इसीलिए मैंने उसे कत्ल कर दिया। आगे आयत आएगी, वो आयत नंबर 65, फला वरब्बिका ला यूमिनूना हत्ता युहक्किमूका फीमा शजरा बैनहुम थुम्मा ला यजिदू फी अन्फुसिहिम हरजन मिम्मा क़ज़यता वयुसल्लिमू तस्लीमा। यानी ये आयत नाज़िल हुई हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु के फेवर में कि फला वरब्बिका, ऐ नबी, जो आज का हमारा टॉपिक है ना, सो कसम है तेरे परवरदिगार की, अल्लाह ताला ने खुद अपनी कसम खाकर कहा कि वो ईमानदार नहीं हो सकते, फला वरब्बिका, बस नहीं, कसम है ऐ नबी तेरे रब की, ला यूमिनू ना, वो ईमान वाले नहीं हो सकते, हत्ता, यहां तक के, युहक्किमू का फीमा शजरा बैनहुम, यहां तक के तमाम आपस के इख्तलाफात में ऐ नबी आपको हाकिम ना मान ले, सुम्मा ला यजिदू फी अन्फुसिहिम हरजा, और फिर फैसला होने के बाद दिल में तंगी भी महसूस नहीं करे, जब ऐ नबी जो आप फैसला कर दें उनके मामले में तो वो दिल में तंगी भी महसूस ना करें, दिल में तंगी ना खुशी नहीं महसूस करें वो, और फरमावरदारी के साथ कबूल कर, युसल्लिमु तस्लीमन, तस्लीम कर ले, युसल्लिमु तस्लीमन, फरमावरदारी के साथ उसे कबूल कर ले। तो सुभान अल्लाह, ये बात यानी आप देखेंगे सही बुखारी की हदीस में भी आई है, किसी आयत के शान नुज़ूल में कि यहूदी और मुसलमान का वाकया उमूमन बयान किया जाता है कि जो बारगाह रिसालत से फैसले के बावजूद हजरत उमर रज़ी से फैसले करवाने गया था, जिस पर हजरत उमर ने इस मुसलमान का सर खलम कर दिया। ये जो वाकया आया है सनदन इसमें ज़ईफ है, सनदन इसमें ज़ईफ है, यानी क्या कहते हैं कि बाज़ रिवायात से ये चीज साबित नहीं है, लेकिन सही वाकया ये है कि जो इस आयत के नुज़ूल का सबब बना वो हजरत ज़ुबैर रज़ी अल्लाह अन्हु का, जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फूफीजाद भाई थे, और एक आदमी का खेत सैराब करने वाले नाले खाल की पानी पर झगड़ा हो गया था। तो मामला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचा तो आपने सूरत हाल का जायजा लेकर जो फैसला दिया तो वो ज़ुबैर के हक में था, जिस पर दूसरे आदमी ने कहा कि आपने ये फैसला इसलिए किया है कि वो आपका फूफीजाद भाई है, यानी इल्जाम लगाया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। तो ये आयत नाजिल हुई। तो इस आयत के नुज़ूल में दो बातें आई हैं, एक सही बुखारी की हदीस में यह हज़रत ज़ुबैर रज़ी अल्लाह अन्हु का वाक़िया है, और एक जिसकी सनद में ज़ईफ है, जो मैंने अभी बयान किया है वाक़िया उसकी सनद में ज़ईफ है, लेकिन बात तो ये मुसल्लमा है, चाहे वो मुनाफिक हो चाहे वो कोई भी हो, अगर वो अल्लाह और उसके रसूल का फैसला नहीं मानता तो वो मोमिन नहीं है। और दावा तो करते हैं, ये जो हम आयत पढ़ रहे थे अभी आयत नंबर 60, अलम तरा इलल लज़ीना यज़ऊमूना, क्या तूने देखा उन लोगों को जो ज़ाम करते, यानी ज़ाम तो करते, दावा तो करते कि ऐ नबी आप पर जो नाज़िल हुआ उस पर ईमान लाएंगे, लेकिन वो चाहते हैं कि तागूत से अपना फैसला करवाएं, तागूत से अपना फैसला करें। तो मेरी बहनों,
तागूत से हम फैसला नहीं करवाएंगे, आज की तारीख से हम लिख लेंगे इंशाल्लाह। पिछले भी होता था अल्हम्दुलिल्लाह, हम कुरान और हदीस से ही चलती थी, लेकिन फिर भी हम अपने तजदीद ईमान करेंगे, यानी ईमान को ताजा रखेंगे, और इंशाल्लाह हम जब कभी भी छोटे से छोटा फैसला हो या बड़े से बड़ा फैसला हो हमारा, हम कुरान हदीस के मुताबिक ही करेंगे, हम अपनी मनमानी नहीं करेंगे, हम कुरान हदीस के मुताबिक ही करेंगे। अल्लाह फरमाता है कि हालांकि इन्हें हुक्म दिया गया था, हालांकि इन्हें हुक्म दिया गया था कि शैतान का इनकार करें, वखद उमिरू तहकीक के बेशक इन्हें हुक्म दिया गया था कि बीमा कफरू भी, कि तुम कुफर करो, शैतान का इनकार कर दो, ताखुद का इनकार कर दो, लेकिन नहीं, शैतान तो युद्ध शैतान तो ये चाहता है कि अन युदिल्लहुम दलालम बईदा, व युद्ध शैतान क्या चाहता कि अन युदिल्लहुम, कि गुमराह कर दे उनको, कैसी गुमराही, दलालम बईदा, दूर की बहकावे, यानी ले जाके पटक देता दूर, ईमान से बहुत दूर ले जाके फेंक देता। उसका एक फैसला मान लेंगे आप, एक फैसला मान लेंगे कि चलो कुछ नहीं होता, ऐसा नहीं, बच्चे की भी ख्वाहिश है, लोगों की भी ख्वाहिश है, लोग क्या समझेंगे, बच्चे क्या बोलेंगे, या फिर माशरे में लोग हमें पूछेंगे अरे ऐसा क्यों कर दिए, ऐसा क्यों कर दिए, लोग पूछेंगे, लिहाजा हम क्या करेंगे, लोगों का ख्याल करके हमने क्या किया, अल्लाह और उसके रसूल के पैगाम को पसे पुश्त डाल दिया। तो फिर सुम्म नऊज़ु बिल्ला, हालत क्या होगी, याद रखो मेरी बहनों, शैतान उछक लेगा और ऐसे पकड़ लेगा कि ईमान से बहुत दूर ज़लालत की गुमराही में डालकर पटक देगा। एक गलत फैसला सालों तक उसका नतीजा भुगतना पड़ता है। कई मरतबा मैंने लोगों को मशवरे दिए, बताया कि ये चीज गलत है, नहीं करो, शादी ब्याह में सिलेक्शन कर रहे हैं लड़कियों का, बेहया लड़कियों का सिलेक्शन कर रहे हैं, जो हयादार नहीं है, मोमिना नहीं है, ईमान वाली नहीं है, बस पैसे वाली दिखी चले गए, ईमान वाली नहीं है, हयादार नहीं है, बस ज्यादा पढ़ी लिखी है बहुत ज्यादा, तो लिहाजा वो कमाएगी तो हमारा भी यानी गुजरान हो जाएगा, बच्चे का भी हेल्प हो जाएगी, चलो शादी ब्याह कर लिया, जिंदगी में सुकून नहीं है। जो ईमान वाली होती है, ईमान के ऊपर जो मामलात होते हैं, वहां पर आपको सुकून मिलेगा इंशाल्लाह। अच्छा, बाज ईमान वालियों को लाते हैं क्या सोचकर, आलिमा को करके लाएंगे, दबके रहती, हाँ यहां पर भी फेल है, यानी अल्लाह की रजा के लिए उस आलिमा को नहीं कर रहे हैं आप शादी। एक आलिम, एक इल्म दीन हासिल करने वाली मुत्तकी परहेजगार लड़की से या फिर मुत्तकी परहेजगार लड़के से शादी इसलिए नहीं कर रही कि दीन का हुक्म है, अल्लाह का हुक्म है, ये सोचकर कर रहे हैं कि दब के रहेगी, तो अब वो दबना दबाना चलते रहेगा, जिंदगी में कोई सुकून नहीं आएगा। बहरहाल ये कि अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म के मुताबिक हमें फैसला करना है, अपनी नीयतों को दुरुस्त रखना है, तब जाके जिंदगियों में सुकून आएगा इंशाल्लाह। बहरहाल एक मिसाल मैंने आपको दी, ऐसी सवों मिसालें हम अपनी जिंदगियों में ले सकते हैं कि जहां पर हमने एक गलत फैसला किया अपने औलाद के ताल्लुक से, एक गलत फैसला किया अपने बहन भाई के ताल्लुक से, एक गलत फैसला किया अपने अकारीब के ताल्लुक से, और वो जिंदगी भर उसका बोझ उठाते रहे, सालों बरसों निकल जाते उसका बोझ उठाते उठाते। तो यही है दलालम बईदा, शैतान क्या करता है, दूर की गुमराही में ले जाकर डाल देता है, एक गुना उस पर दूसरा, दूसरे को कम करने के तीसरा चौथा, ऐसी गुनाहों का अंबार लग जाता है। अल्लाहुम्मा हफ़ज़ना। तो याद रखे मेरी बहनों, जब कभी हम फैसले करें अपनी जिंदगियों के, चाहे छोटे हो या बड़े हो, ये मुनाफिक की जो बात अल्लाह ने बताई, इस बात को जहन में रखें। अल्लाह कहता है कि कुछ लोग ऐसे हैं, जैसे कि हमने सूरह बकरा में पढ़ा था ना, लोग कुछ ऐसे हैं, क्या पढ़ा था, वमिनन्नास, लोगों में से कुछ ऐसे हैं, क्या कहते हैं वो, वमिनन्नासी मैं यकूल, जो कहते हैं आमन्ना बिल्लाह, हम अल्लाह पर ईमान लाए, वबिल यौमिल आखिर, आखिरत पर भी ईमान लाए। अल्लाह ताला साफ बोल रहे हैं, वमा हुम बिमोमिनीन, मोमिन नहीं है वो, झूठे दावे हैं उनके, यही लोग हैं। क्या कहते हैं कि औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, वमिनन्नासि मन यकूलु आमन्ना बिल्लाह, लोगों में से कुछ ऐसे हैं जो कहते हैं कि हम ईमान लाए अल्लाह पर, वबिल यौमिल आखिर, आखिरत के दिन पर भी ईमान लाए। अल्लाह कहता है वमा हुम बिमोमिनीन, मोमिन नहीं है। युखादिऊन अल्लाह, वो धोखेबाजी कर रहे हैं अल्लाह से, वल्लज़ीन आमनू, और ईमान वालों से भी धोखेबाजी कर रहे हैं। वमा यख्दऊना इल्ला अनफुसहुम वमा यश्उरून,
वो किसी के साथ धोखेबाजी नहीं कर रहे हैं सिवाय अपने आप के। धोखा तो दे रही है, बाहर देखने में अल्लाह को धोखा दे रहे हैं समझ रहे हैं, ईमान वालों को धोखा दे रहे हैं, लेकिन सब में बड़े नुकसान और धोखे में तो उन्होंने अपने जानों को डाल लिया। ममा यशऊरून, इसका शऊर नहीं है उनको। और इस मर्ज को यानी निफाक की बीमारी को अल्लाह ने क्या क्या कहा, एक बीमारी से तस्वीर दिया, कहा फी कुलूबिहिम मरदुन, उनके दिलों में तो मर्ज है मर्ज। फज़ादहुमुल्लाहु मर्दा, अल्लाह ने और बढ़ा दिया उनके मर्ज को, यानी उन्होंने पाल लिया ना, उनको नहीं चाहिए शरीयत पे अमल करना नहीं है उनको, अल्लाह के हुक्म आता है सामने, उन्हें मालूम है घर में कुरान रखी है, खोल के देखना है, पढ़ना है, समझना है, किसी से पूछना है, वो बोलते हैं कि हाँ आयत की ये रेफरेंस है, कुरान में ये बात है, किस तरीके से हमारे फैसले करना है। अब उन्हें वो पूछना भी नहीं है, बोलना भी नहीं है, देखना भी नहीं है, क्यों? क्योंकि अगर वो देखेंगे तो फंस जाएंगे ना, वो देखेंगे तो फंस जाएंगे, लिहाजा उससे किनारा कश कर लेते हैं। तो अल्लाह ताला बता रही कि ये ईमान वाले इनके दिल में बीमारी है, अल्लाह ने भी क्या किया उस बीमारी को और बढ़ा दिया। फी कुलूबिहिम मरदुन फज़ादहुमुल्लाहु मरदा, अल्लाह जबरदस्ती के ईमान के ऊपर नहीं लाता बंदे को, बंदा चाहता है कजी ढूंढे, बंदा चाहता है कि वो कुरान पर अमल नहीं करे, बंदा चाहता है कि वो इस्लाम पर अमल पैरा नहीं हो, अपने आप को ईमान वाले कहते हुए भी बेईमान रहे, तो अल्लाह को क्या गर्ज पड़ी है कि अल्लाह ताला जबरदस्ती लाए? नहीं, अल्लाह कहता है कि अल्लाह खुद बढ़ा देगा, जो जिस तरफ जाना चाहे, गुनाह की तरफ जाना चाहे, अल्लाह ताला गुनाहों में और बढ़ा देता है। फज़ादहुमुल्लाहु मरदा, उसके बाद वलहुम अज़ाबुन अलीम, दर्दनाक उनके लिए अजाब होगा। किस वजह से? बीमा कानू यकज़िबून, उनकी झूठ की वजह से। क्या झूठ है उनका? कहते हैं कि हम ईमान वाले हैं, मानेंगे नबी की बात को, मानेंगे रसूल की बात को, मानेंगे किताब को, मानेंगे, लेकिन नहीं मानते, नहीं मानते। तो अल्लाह ताला बता रहे हैं कि इनका मामला ऐसा है कि ये फसादियां हैं। वइज़ा ख़िला लहुम ला तुफ़सिदु फ़िल अर्ज़, उनसे कहा जाता है कि जमीन में फसाद मत करो, क़ालू, वो कहते इन्ना नहनु मुस्लिहून, हम तो इस्लाह करने वाले। ये सूरह बकरा में देखिए आप, कंटिन्यू सूरह बकरा में देखिए आप, कंटिन्यू मुनाफिकीन का जिक्र है। और जब उनसे कहा जाता है कि पूरा पक्का ईमान लाओ किताब पर, तो बोलते वइज़ा ख़िला लहुम आमिनू कमा आमना नास, तुम अल्लाह ताला मिसाल दे के बताए उनको कि ऐसे ईमान लाओ जैसे सहाबा लाए हैं, तो खालू, वो कहते अनुमिनू कमा आमना सुफहा, हम ऐसे ईमान लाए जैसे कि ये बेवकूफ लाए हैं, नऊज़ बिल्ला, सारे के सारे कुरान पर अमल करते हैं, हर बात को जो भी है कुरान हदीस में ढूंढते हैं उसके मुताबिक अमल करते हैं, ऐसी बेवकूफी हम नहीं करेंगे। बोले सहाबा का मामला क्या था? जो भी फैसला करते अपनी जिंदगी का, चाहे छोटे से छोटा हो या बड़े से बड़ा, अल्लाह उसके रसूल के हुक्म को देखते थे। तो इनको क्या नजर आता है? बेवकूफ हैं, सोचते नहीं समझते नहीं, बस जो सुना उस पर इताअत कर लिया। समय आना वाता आना वाला मामला है इनका। तो अब चाहे ये लोगों से ताने सुने, चाहे मुश्किलात उठाएं, चाहे परेशानियां उठाएं, चाहे कमतर हो जाएं, कुछ भी हो जाए, लेकिन ये बस अल्लाह और उसके रसूल का हुक्म मानते हैं बेतरीक, और उनको यकीन है कि अल्लाह ताला इसी में उनकी फलाह रखा है। तो बोले कि हम ऐसे बेवकूफ जैसा ईमान नहीं लाएंगे। वइज़ा ख़िला लहुम आमिनू, जब उनसे कहा गया कि आमिनू, ईमान लाओ, कमा आमना नास, जैसे ये लोग लाए हैं, तो क़ालू, उन्होंने कहा अनुमिनू कमा आमना सुफहा, क्या हम ऐसे ईमान लाएं जैसे बेवकूफ लाए हैं? तो अल्लाह ने कहा अला खबरदार, इन्नहुम हुमुस सुफहा, यही बेवकूफ है, वलाकिन ला यालमून, जानते नहीं है। बहरहाल आगे बहुत काफी आयतों में, जैसा कि आयत नंबर तकरीबन 6-7 से कुछ शुरू हुआ है, 7-8 आयत से कुछ शुरू हुआ सूरह बकरा के, तो आगे तक तकरीबन ये मुनाफिकीन का ही जिक्र अल्लाह ने किया। फिर इसके बाद सूरह निसा में यहाँ पर अल्लाह ताला जिक्र करके वही बात को अलग अंदाज से समझा रहा है कि उनसे कहा जाता कि ईमान, जब उनसे वो लोग कहते हैं, दावे करते हैं अपनी जुबानों से कि हम, ए नबी, जो आप पर नाजिल हो और आपसे पहले जो किताबें नाजिल हुई उस पर हमारा ईमान है, लेकिन वो अपने फैसले कहाँ, तागूत की तरफ ले जाते हैं, जबकि उन्हें रोका गया कि शैतान की पैरवी मत करो, शैतान तुम्हें दूर की गुमराही में ले जाकर फेंक देगा। और वइज़ा ख़ीरा लहुम, जब उनसे कहा जाता है, देखिए आयत नंबर 61 निसा, वइज़ा ख़ीरा लहुम तआलू इला मा अंज़लल्लाह, वइज़ा ख़ीरा लहुम, और जब उनसे कहा जाता तआलू, आओ, उस बात की तरफ जो अल्लाह ने नाजिल की है, वइला रसूल, और आओ हदीस की तरफ, रसूल की तरफ, सुन्नत रसूल की तरफ, रईतल मुनाफिकीन, आप देखेंगे मुनाफिकीन को, रईतल मुनाफिकीन, तो आप देखेंगे
देखेंगे मुनाफिकीन को क्या करते हैं, यसुद्दून अनका सुदूदन, ये मुनाफिक रुक भी जाते हैं और रोक भी देते हैं, अपना अल्लाह और उसके रसूल की अदालत में नहीं करते, अल्लाह और उसके रसूल के फैसले के मुताबिक नहीं करते, बल्कि दूसरों की तरफ जाते हैं, किताब और सुन्नत से एराज करते हैं, अपने फैसलों को छोड़कर दूसरों की जानिब जाते हैं। वरना मुसलमान का तो ये हाल होता है कि इन्नमा काना कौलुल मोमिनीन, जैसा कि अल्लाह ताला ने कुरान में दूसरी जगह फरमाया, क्या फरमाया, इन्नमा काना कौलुल मोमिनीन, मोमिनीन का कौल तो ये होता है इज़ा दुऊ इलल्लाह, जब उन्हें दावत दी जाती है, पुकारा जाता है अल्लाह की तरफ। सूरह नूर की आयतें देखिए, दुऊ इलल्लाह व रसूलिही, अल्लाह उसके रसूल की तरफ बुलाया जाता है, तो यहकुमा बैनहुम, ये फैसला कर दे उनके दरमियान, हमने सुना और हमने इताअत की, बुलाए का जो फैसला अल्लाह और उसके रसूल के मुताबिक अपने फैसले करते हैं। यहाँ पर जब उन्हें कहा जाता है कि आओ अल्लाह की नाजिल करदा किताब की तरफ, तो क्या कहते हैं, वैला रसूल और रसूल की सुन्नत की तरफ आओ। आज भी हम कहते हैं अरे भाई शादी कर रहे हैं, सुन्नत अदा कर रहे हैं, सुन्नत के मुताबिक करिए। नहीं, दिल का जो ताहूत है ना, दिल के ताहूत की बात सुनेंगे। जो शौहर का, शौहर को किसी ने ताहूत बना लिया, किसी ने बीवी को ताहूत बना लिया, शौहर है उसको पता है अल्लाह का क्या हुक्म है, लेकिन नई औरतों के सामने हम मजबूर हो जाते, भाई ये तो औरतें हैं ना, सुनती नहीं है, चलो औरत को उसने ताकूत बना लिया, औरत है, हर बात को मनवाती है अपने शौहर से, लेकिन यहाँ पर थोड़ा ढील डाल दी उसने, कह दिया कि नहीं हमारे ये नहीं मानते, ढीले ढीली बात है ना, ईमान वाली बात थोड़ी नहीं है ये, नऊज़ु बिल्लाह सुम्मा नऊज़ु बिल्लाह, ये हमारे ईमान वाली बात है मेरी बहनों, ईमान वाली बात है, शौहर को अपना ताकूत ना बना ले, शौहर बीवियों को अपना तागूत ना बना ले, शौहर बीवी मिलकर बच्चों को अपना तागूत ना बना ले, कि अल्लाह का एक हुक्म है, बच्चों का एक है आरजू, अल्लाह के हुक्म को बाजू रख दिया क्योंकि अल्लाह माफ कर देगा, बच्चों को नाराज नहीं करना है ना, नऊज़ु बिल्लाह सुम्मा नऊज़ु बिल्लाह। तो मेरी बहनों, अल्लाह बुलाता है अपनी तरफ तो वो जो नहीं जाता वो मुनाफिक है, हम मुनाफिकी में शामिल नहीं होंगे क्योंकि अल्लाह को सख्त नापसंद है मुनाफिक। अल्लाह ताला कहता है कि फिर दरकल असफली मिनन नार, जहन्नम के निचले दर्जे में डालकर जलाऊंगा मुनाफिक। क्या बोले अल्लाह ताला, इज़ा खिला लहुम तआलो इला मा अंज़लल्लाह, जब उनसे कहा जाता है कि अल्लाह के नाजिल करता किताब की तरफ आओ, इससे फैसला लो, ये जो हुक्म दे रहा वो करो, वइला रसूल, रसूल की तरफ, रायतल मुनाफिकीन, तुम मुनाफिकों को देखोगे, यसुद्दुना, रोक देते हैं वो अपने आप को, मुंह फेर कर रुक जाते हैं। फिर अल्लाह ताला फरमा रही है फकैफा इज़ा असाबतहुम मुसीबा, फिर क्या बात है कि जब इन पर उनके करतूत के पास कोई मुसीबत पड़ती है, बिमा कद्दमत ऐदीहिम, उनके हाथों ने जो किया ना, अपने हाथों से जो भेजे थे ना मुसीबत को, तो वो मुसीबत का सामना जब करते हैं, सुम्मा जाऊका यहलीफूना बिल्लाह, फिर क्या करते हैं, आकर अल्लाह के, आपके पास आकर ए नबी अल्लाह की कसमें खाते थे, इन अरदना इल्ला इहसानन तौफीका, हमारा इरादा तो सिर्फ भलाई का था, मेल मिलाप का था, हम ऐसा नहीं करना चाह रहे थे। यानी उनके करतूत की वजह से जब किताब इलाही अल्लाह के अजाब का शिकार होता होते वो लोग, तो मुसीबतों में फंसते, तो फिर आकर कहते थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि नहीं नहीं हमारा वहां जाने का मकसद कुछ नहीं था, वहां से हम फैसला करवाना क्यों चाह रहे थे, या फिर आपसे ज्यादा हमें वहां इंसाफ मिलेगा, ऐसा नहीं था, हम ऐसे ही गए थे, किसी ने कह दिया था, उनके बहकावे में आ गए थे, हमारा तो भलाई का इरादा था, हम अच्छा ही करना चाह रहे थे, नहीं कि हमको नहीं मालूम था। बड़े मासूम बनते हैं, बड़े मासूम बनते, करतूतों के ऊपर अपने बड़े मासूम बनते हैं, फिर रोते पलाते थे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर। आज भी देखिए आप, आज भी मुनाफिकीन का ये हाल है कि गलतियां करते हैं और अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म के मुताबिक फैसले नहीं करते, और फिर उसको अपनी हमदर्दी लेते हैं, मैं तो ऐसा नहीं समझी थी, ऐसा होता समझी थी, मगर वो ऐसी निकली, मगर वो ऐसा निकला, लड़के से शादी करने जा रहे हैं अपनी लड़की की, उसका दीन नहीं देखते, कमाई देखते हैं बस, डिजिट्स नंबर्स, 1 लाख कमाता, 1.5 कमाता, 2 कमाता, वो देख लिए बस, दे दिया उस पर, उसके दीन ईमान को नहीं देखते। हाँ नमाज भी पढ़ लेता कभी कभी, बोले ना, मतलब सुनने में आया था कि नमाज भी पढ़ लेता, नहीं मुसलमानी है कर पढ़ लेते, अरे उनके माँ बहुत नमाजी हैं, उनके वाली दिल में है कि बस इसे दे दे लड़की को, ताकि मतलब
उसका दुनिया बन जाए मेरी बच्ची की। अब इसके बाद वो नमाजों की पाबंदी नहीं करता, अल्लाह ताला के फरमा बरदारी नहीं करता, वो किस हद तक नाफरमान है उसको चेक नहीं करते, दे देते उठाकर। अब जब ये हुआ कि मार पड़ी कि दामाद निकला बड़ा लुच्चा आवारा, फला उसके कारनामे सुनने में आए, फला जगह ये करा था, फला जगह वो हुआ था, ये अब रोते पलाते हैं, हमने ऐसा नहीं सोचा था, हम तो सोचे थे अम्मा बहुत अच्छी है ना तो बेटा भी वैसी होगा। सब बातें हैं ये पता था आपने अल्लाह और उसके रसूल की फरमाबरदारी नहीं की, इसीलिए ये मार पड़ी। तो आज देखिए, आज अपने खानदानों में देख लीजिए, ये चीज मिलेगी आपको, खानदानों में चेक कर लीजिए, मिल जाएगी ये चीजें। यानी अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म के मुताबिक फैसले नहीं हुए, और जब मुसीबतें पड़ती हैं तो रोते पलाते बैठते हैं कि हम ऐसा नहीं समझे थे, अल्लाह ताला हमारे साथ ऐसा क्यों कर दिया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, अब कह भी रहे हैं तो किस पर इल्जाम फिर, अल्लाह पर ही, अल्लाह क्यों कर दिया मेरे साथ ऐसा, नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक। मेरी बहनों, कैसे साफ अल्फाज में अल्लाह ताला यहाँ बता रहे हैं, ये समझाइए लोगों को, बताइए लोगों को, कि लोगों को जब कहा जाता था कि अल्लाह और उसके रसूल की तरफ आओ, वो फैसला करे तुम्हारी जिंदगी में, उनके मुताबिक चलो, तो मुनाफिकीन का मामला ये था कि रुक जाते थे, और जब मुसीबत आती तो आके रोते पलाते बैठते थे, और बोलते थे कि नहीं नहीं हमारा इरादा नेकी का ही था। तो फिर ये बातें सुनते हुए भी, ये बातें पढ़ते हुए भी, हम अपने ईमान की तजदीद कैसे नहीं करेंगे, बराबर हम अपने ईमानों को टटोलेंगे। मेरी बहनों, हम भी टटोलेंगे, कहीं देखेंगे कि खुदा ना खास, अल्लाह ना करे, कहीं हमने कोई ऐसी गलतियां तो नहीं की जिसकी वजह से इताब हमारे ऊपर आ रहा है, उसकी इसलाह करेंगे इंशाल्लाह, उसकी इसलाह करेंगे। और उन मुनाफिकीन का जिक्र जो अल्लाह ताला ने कुरान में जिक्र किया है, ये ऐसी नहीं किया कि चलो जिक्र ऐसा हुआ था, कते अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में ऐसे लोग थे, कते ये कते वाली बात नहीं है, ये बात ऐसी है कि आपने सुनना है इसको, और इसको अपने ईमान की तजदीद करना है, लोगों तक भी पहुंचाना है इंशाल्लाह, कि कहीं खुदा ना खास्ता वो अपनी जिंदगियों में कोई ऐसे फैसले ना कर ले जिसकी वजह से उन्हें बाद में रोना पलाना पड़े। तो ये ऐसे लोग थे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में थे, ईमान वालों में ही थे, अपने आप को ईमान का दावा करते थे। पहली आयत में पढ़े ना, अलम तरा इलल लजीना यज़अमून, यज़ दावा करते थे, वो लोग ईमान का दावा करते थे, कुरान पर कुरान पर ईमान का दावा करते थे, अन्नहुम आमनू बिमा उन्ज़िला इलैहिम, ईमान का दावा करते थे वो लोग कुरान पर। तो अल्लाह ताला बता रहे हैं, उलाइक अल्लज़ीना यअलमुल्लाह, यही लोग हैं जिसको अल्लाह जानता है, मा फी कुलूबिहिम, क्या है इनके दिल में। अभी मैंने बताया ना आपको, अभी मैंने एक दामाद वाली एग्जाम्पल देकर बताई, तो ऐसे सब वो एग्जाम्पल्स हैं अपनी जिंदगियों में, हजारों एग्जाम्पल्स हम ले सकते हैं ऐसे। देखिए बहनों, कोई एग्जाम्पल मैं देती हूँ तो बस उसी पर नहीं इक्तफा करना है, और भी सोचे आप लोग, और भी सोचे कि हाँ वो भी ऐसा गलत फैसला हुआ था ना हमारा, उसकी वजह से शायद हमें ये मुसीबत आई होंगी, आइंदा नहीं करेंगे इंशाल्लाह, तो अस्तगफार करेंगे। आज मौका है मेरी बहनों, आज मौका है, अस्तगफार कर लें, उसके बाद जो बात आती है नऊज़ु बिल्लाह, वो सुनकर भी रोंगटे खड़े हो जाते हैं, कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान मुबारक से भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ करेंगे तो मुनाफिक के लिए दुआ नहीं है, आपकी मेरी तो छोड़ दीजिए, मरने के बाद किसी मुनाफिक के लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुआ करने से रोक दिया गया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने कहा, इन तस्तगफिर लहुम अव ला तस्तगफिर लहुम, ऐ नबी तुम इनके लिए दुआए मगफिरत करो, अल्लाह हरगिज तुम्हारी दुआ कबूल नहीं करेगा। अल्लाह अकबर, यानी अगर तुम दुआए मगफिरत करो या ना करो, इसका मतलब क्या है कि मुनाफिक की तौबा मरने के बाद कबूल नहीं होती। तो निफाक कहीं हमारे दिलों में है तो उसको चुन कर निकाल दें मेरी बहनों, क्योंकि मरने के बाद वो निफाक हमारा खत्म नहीं हो सकता, ना कोई इसे निकाल सकता है, ना कोई इसके लिए सिफारिश कर सकता है। हत्ता कि नबी को भी अल्लाह ताला ने कह दिया कि ऐ नबी तुम अगर मुनाफिक के लिए दुआएं मगफिरत करोगे तो मैं हरगिज़ तुम्हारी दुआ को कबूल नहीं करूंगा। सबई मर्रा, कहा 70 मरतबा भी तुम बोलोगे इसे माफ कर दो तो मैं माफ नहीं करूंगा। तो कितनी सख्त वईद वाली बात। तो उन मुनाफिकीन का हम जिक्र पढ़ रहे हैं जिसकी माफी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बोलने के बावजूद भी नहीं हुई, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो बात नहीं सुनी अल्लाह ने, जबकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामला कैसा है कि बस निगाहें उठती थी आसमान की तरफ। सूरह बकरा की आयतें पढ़ी सयकुलू में, दूसरे पारे में, ऐ नबी
तुम्हारा बार बार आसमान की तरफ निगाह को उठाना हम देख रहे हैं, हमने क़िबला तब्दील कर दिया। निगाहें उठती थी आसमान की तरफ, दिल से खाली पुकारते थे अल्लाह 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 को, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिल से पुकारते थे अल्लाह, क़िबला तब्दील होता, क़िबला तब्दील कर दिया अल्लाह तबारक तआला ने। जहां सुननी है वहां ऐसी सुनी, लेकिन जहां पर नहीं सुननी है अल्लाह तआला ने कह दिया नबी नहीं, तुम मुनाफिक के लिए दुआ मग़फ़िरत नहीं कर सकते। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ भी हमारे मुनाफिक के हक में कबूल नहीं होगी तो हम अपने अंदर निफाक हरगिज भी आने ना दे मेरी बहनों, क्योंकि अल्लाह ताला कहता है उलाइक अल्लज़ीन यअलमुल्लाहु मा फी कुलूबिहिम, ऐसे लोगों के दिलों में क्या है मुनाफिकों के अल्लाह बेहतर जानता है। फअअरिज अनहुम, क्या बोल रहे नबी को, ए नबी तुम इनसे एराज कर लो, पलट जाओ इनसे, चश्मपोशी कीजिए, पलट जाइए इनसे। वइज़हुम, इनको नसीहत तो करते रहिए, नसीहत करते रहिए, ऐसा नहीं कि नसीहत करना छोड़ा रहे, ये तो मुनाफिक है, ये तो करता ही नहीं अल्लाह की बात, सुनता ही नहीं, अपने फैसले अल्लाह के मुताबिक करता ही नहीं, इसको बोलना ही बेकार है, नहीं नहीं। वइज़हुम, उनको नसीहत करो, वखुल लहुम फी अनफुसिहिम कौलन बलीगा, इन्हें नसीहत करते रहे, उन्हें वो बात कही जो इनके दिलों में घिरने वाली हो, यानी चुन चुन के निकाल निकाल के उनके अंदर ये बात करिए जो शायद कि उनके दिल में उतर जाए। यानी अल्लाह ताला ने फरमाया कि अगर हम इनके दिलों के तमाम भेदों से वाकिफ हैं, अल्लाह वाकिफ है तमाम भेदों से, लेकिन ऐ पैगंबर आप इनको जाहिर को सामने रखते हुए दरगुजर फरमाइए, वाज़ो नसीहत कीजिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बोला अल्लाह ताला कि दरगुजर कर दो, वाज़ो नसीहत करो, खौले बलीग के, खौले बलीग क्या है मेरी बहनों, यानी ऐसा खौल जो पहुंच जाए उनके दिलों में, उनकी इसलाह हो जाए। कोशिश करते रहिए, कोशिश करते रहिए। तो हमें भी मेरी बहनों खुद अपने ईमान की तजदीद भी करना, अपने ईमान में खुदा ना खास्ता निफाक को, निफाक का कीड़ा तो नहीं लग गया चेक करना, हमें अपने ईमान को भी चेक करना है कि कहीं अपने ईमान में निफाक का कीड़ा तो नहीं लग गया। पीछे कहा ना अल्लाह ने फी कुलूबिहिम मरदुन फज़ादहुमुल्लाहु मरदा, मैंने आपको आयते तर्जमा पढ़ के सुनाया है ना सूरतुल बकरा में, तो ये मर्ज जो है वो मर्ज का कीड़ा होता है ना, बैक्टीरिया कीड़ा, डिसीज होता है ना, डिसीज के कीड़े होते हैं ना, तो वो कीड़े हमारे ईमान में लगने ना पाए, कौन से, निफाक का कीड़ा। और हम खुद की भी इसलाह करें, दूसरों की भी इसलाह करें, जैसा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म हुआ, अल्लाह के और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के साथ साथ ये हुक्म आपको और मुझे भी मिला कि हम जिसके पास भी ये देखते हैं कि वो अल्लाह उसके रसूल के हुक्म के मुताबिक फैसले नहीं करते, उन्हें समझाएं। अल्लाह ये हुक्म देता है, अल्लाह की बात मानो। जब कहा जाता है कि देखो बच्ची का ऐसा, नहीं नहीं भाई वो बड़ी है घर की, पहलन शादी है, दूसरन है, तीसरन, क्या अजीब बातें करते हैं, आखिरी शादी है, पहली शादी है, फला है, ये है, कुछ भी बहाने करते हैं, अपने अहकामात अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म के मुताबिक नहीं करते, तो उन्हें नसीहत करते रहना है, करते रहना है खौलम बलीगा के जरिए से, ऐसी बातें बोलते रहना जो शायद कि उनके दिल में उतर जाए। वमा अरसलना मिन रसूलिन, अल्लाह कहता है कि हमने नहीं भेजा कोई रसूल को, इल्ला सिवाय इसके के लिए, युता बिइज़्निल्लाह, ताकि उसकी इताअत की जाए। यानी अल्लाह फरमा रहा है कि हमने हर रसूल को सिर्फ इसीलिए भेजा कि अल्लाह के हुक्म से उसकी फरमाबरदारी की जाए। और अगर वो लोग जब इन्होंने अपनी जानों पर जुल्म किया, वलो अन्नहुम इज़्ज़रमु अन्फुसहुम, जब लोग इन्होंने अपनी जानों पर जुल्म किया था, लोगों वो लोग जो अपनी जानों पर जुल्म किए थे, तेरे पास आ जाते हैं ए नबी, तो कहते और अल्लाह से अस्तग़फ़ार करते हैं और रसूल भी इनके लिए अस्तग़फ़ार करता है, तो यकीनन वो लोग अल्लाह को माफ करने वाला और मेहरबान पाते। यानी ऐसे लोग जो अल्लाह और उसके रसूल की फरमाबरदारी नहीं करते, तो अल्लाह ताला उनको बोल रहा है आओ अल्लाह और उसके रसूल की फरमाबरदारी की तरफ। अगर ये लोग आते, इन्होंने तो गलत किया ठीक है, लेकिन वो आते तेरे पास ए नबी और कहते कि अल्लाह से मगफिरत की दुआ करिए हमारे लिए, खुद भी मगफिरत तलब करते अल्लाह ताला से, तो अल्लाह ताला उन्हें माफ करता। यकीनन अल्लाह तवाबन रहीमन है, बहुत ज्यादा तौबा कबूल करने वाला, रहम करने वाला। इसके बाद अल्लाह ताला अपना फैसला सुनाते हैं, अब जो नहीं आया, तौबा नहीं करा, अपनी जिंदगी के फैसले अल्लाह और उसके रसूल के मुताबिक नहीं करा, तो उसके लिए वईद है, खतरनाक वईद। याद कर लीजिए इस आयत को, फला व रब्बिका, ऐ नबी तो कसम है तेरे परवरदिगार की, वो ईमानदार नहीं हो सकते, ला युमिनुना, वो ईमानदार नहीं हो सकते, हत्ता यहाँ तक के युहक्किमुका, तुम्हें फैसला करने वाला ना मान ले, फी मा शजरा बैनहुम, जो आपस के इख्तलाफात, जो भी इख्तलाफात हैं, जो भी मामिलात हैं, जो भी फैसले लेना है, आपको हाकिम ना बना ले ये, सुम्मा ला यजिदु फी अनफुसिहिम हरजन, और हाकिम बना ले के बाद ऐसे नहीं कि उदास हो गए, अरे ऐसा करना पड़ रहा है, ये अजीब लग रहा ना, हम पहले ऐसा करते थे अब ऐसा करना पड़ रहा, जाने दो क्या कर सकते हैं। वो ठंडे उदास वाली बात नहीं, खुशी खुशी करिए,
खुशी खुशी अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म के मुताबिक फैसले करके उसमें खुश हो जाए कि मैंने अल्लाह और उसके रसूल को राजी कर अल्लाह को राजी करने की कोशिश की, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यानी तालीमात पर मैंने चलने की कोशिश की, खुश हो जाए। अल्लाह कहता है कि वो मोमिन नहीं हो सकता, मोमिन की कैटेगरी में से निकाल के फेंक दिए उसको जो फैसले नहीं करता अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म के मुताबिक, और फैसले होने के बाद तंगी भी महसूस नहीं करना दिल में, ना खुशी भी महसूस, तंगी भी महसूस नहीं करना, और फरमाबरदारी के साथ सलीम तस्लीमा फरमाबरदारी के साथ उसे कबूल कर ले। अल्लाह ताला बता रही कि हमने क्या बड़ा उन पर यानी डाल दिया, कोई बड़ा बोझ नहीं डाला, बस उन्हें अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म के मुताबिक फैसले करना है जो उनकी जिंदगी में बाहर लाएंगे। समझते नहीं, लेकिन अल्लाह ताला कह रहा है और अगर हम इन पर ये फर्ज कर देते कि अपनी जानों को खतर कर डालो या घरों से निकल जाओ तो इसे इनमें से बहुत ही कम लोग बचा लाते। यानी अल्लाह ताला ने ये नहीं कहा तुम अपने आप को कत्ल करो, तुम अपने घरों से निकल जाओ, तुम घर में नहीं रहना, महीने में 3 दिन ही घर में रहना, 27 दिन तुम पूरा अल्लाह के दीन का काम करते रहो, ऐसे नहीं कहा ना अल्लाह ने। ये फर्ज नहीं कर दिया ना उन पर, जाओ तुम जिहाद के लिए कंपलसरी जाने जाना, तुम निकलो नहीं तो तुमको ईमान अल्लाह ताला बता रहे। अगर हम इन पर कर देते कि अपनी जानों को खत्म कर डालो या अपने घरों से निकल जाओ तो उससे इनमें से बहुत कम लोग बजा लाते, और अगर वो वही करें जिसकी इन्हें नसीहत की जाती है तो यकीनन यही उनके लिए बेहतर और बहुत ज्यादा मजबूत की बात है। अल्लाह ताला इनको जो हुक्म दे रहा है वो यकीनन यही उनके लिए बेहतर और जबरदस्त और मजबूत, हमें जबरदस्त उनके लिए मजबूती वाला है बल्कि आखिरत में भी उनके लिए अजर सवाब है। فَإِذَا لَآتَيْنَاهُمْ مِنْ لَدُنَّا أَجْرًا عَظِيمًا اللہ کہہ رہا ہے کہ اس کے لیے تو میں نے بڑے بڑے اجر و ثواب تیار کر رکھے ہیں اور یقیناً انہیں راہ راست بھی ہم دکھا دیں گے۔ سبحان اللہ، لَهَدَيْنَاهُمْ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا، اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں میں ہدایت دوں گا، آؤ میری طرف، آؤ میرے احکامات کو مانو، آؤ میرے خیر کے جو فیصلے ہیں وہ لے لو، آؤ جو نصیحت تمہیں کی جا رہی ہے اسے قبول کر لو۔ یہ قبول کریں گے نصیحت کو، خیر لیں گے تو پھر اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ تم اجر عظیم اللہ نے تیار کر رکھا ہے۔ وَلَهَدَيْنَاهُمْ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا، اور تمہیں ہدایت بھی دے گا اللہ تعالیٰ، مزید مزید اور یہ بھی کرنا ہے، یہ بھی کرنا ہے، یہ بھی، تمام ہدایت کے راستے ہمارے لیے کھل جائیں گے۔ سبحان اللہ، اور کتنی بڑی زبردست اور ایک خوشخبری ہے، زبردست خوشخبری سن لیجیے۔ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، جو اطاعت کرے گا اللہ اور اس کے رسول کی، فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ، ایسے لوگ جن پر اللہ نے انعام کیا ہے، کون ہے وہ؟ من النبیین، صدیقین، شہداء، صالحین، ایسے لوگوں کے ساتھ رکھے گا۔ شرط کیا ہے؟ اللہ کی اطاعت، رسول کی اطاعت۔ سادہ بڑا پہاڑ پھوڑنا نہیں ہے، جا کے قتل کر لو اپنے آپ کو، اپنے ہاتھوں سے اپنے پیراں کاٹ لو، یعنی گھٹنے پھوڑ لو، نہیں بولے اللہ تعالیٰ، کوئی ایسی بڑی خطرناک چیز نہیں بولے، جا کے پہاڑ توڑو نہیں بولے اللہ تعالیٰ، آسان، اطیع اللہ و اطیع الرسول۔ ہاں اس میں تھوڑی مشکلات آئیں گے، اتنی بھی نہیں اٹھائیں گے تو پھر کیا فائدہ، جنت کیسے ملے گی؟ نہ صرف جنت بلکہ جو بھی اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے گا، پکی اطاعت جتنی زیادہ کرے گا تو وہ یعنی آخری حد تک جو احکامات بتا دیے پورے پرفیکٹ کرتے گیا، سبحان اللہ، کیسا زبردست اس کو رفیق ملیں گے۔ وہ لوگوں کے ساتھ وہ جنت میں رہے گا جو نبی ہیں، نبیوں کے ساتھ رکھیں گے اس کو اللہ تعالیٰ، صدیقین کے ساتھ رکھیں گے، شہدا کے ساتھ رکھیں گے، صالحین کے ساتھ رکھیں گے۔ یہ صالحین نیک لوگوں کے ساتھ ہمارا معاملہ ہو، دعا کریں اللہ سے، اللہ خود کہہ رہا ہے کہ وحسن اولئک رفیقا، کیسے بہترین رفیق ہیں یہ، کیسے بہترین نیک لوگ تم کو رفاقت میں دیے جائیں گے۔ میری بہنوں، اس آیت کے ضمن میں ایک حدیث آتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، بہت پیارا واقعہ ہے، غور سے سنیے، بہت پیارا واقعہ ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آتے ہیں اور کہتے ہیں، دیکھیے صحیح مسلم کی پہلے ایک حدیث بتا دوں آپ کو، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کا صلہ بتایا جا رہا ہے کہ حدیث میں آتا ہے کہ المرء مع من احب، آدمی انہی کے ساتھ ہوگا جس سے ان کو اس کو محبت ہوگی۔ اب ہم شدید محبت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے دنیا میں کریں گے اور ان کے محبت کے تقاضے ہوتے ہیں، ان تقاضوں کو بھی پورا کریں گے، یعنی اطیع الرسول کریں گے۔
रसूल वसल्लम की मोहब्बत में हर वो सुन्नत को अमल करेंगे तो फिर अल्लाह ताला के पास जाने के बाद हमें रसूल वसल्लम की सोहबत नसीब होगी, आपके साथ बैठ सकेंगे हम। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह फरमाते हैं कि सहाबा कराम को जितनी खुशी इस फरमान रसूल को सुनकर हुई इतनी खुशी कभी नहीं हुई। क्या फरमान रसूल था? अलमरु मा मन अहब्बा, अलमरु मा मन अहब्बा, आदमी उन्हीं के साथ होगा जिनसे उसको मोहब्बत होगी। तो उन्हें तो बहुत मोहब्बत थी ना रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, तो बहुत खुश हो गए थे, बोले कि अल्लाह हम मोहब्बत करते हैं अल्लाह के रसूल से, तो क्या हम अल्लाह के रसूल के साथ रहेंगे? क्योंकि वो जन्नत में भी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रफाकत को पसंद करते थे। और इसके शान नुज़ूल की रिवायात में बताया गया है, एक वाकया बहुत प्यारा है, सुनिए कि सहाबा कराम ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये अर्ज किया कि अल्लाह ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जन्नत में आला मुकाम अता फरमाए। सुभान अल्लाह, क्या प्यारे सहाबा थे। देखिए कैसे सवाल किए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप तो बहुत नेक हैं, आपको तो अल्लाह ताला जन्नत में आला मुकाम अता फरमाएगा, और हम तो उतने आमाल नहीं किए, हम तो उतने महबूब नहीं है जितने आप हैं, तो हमें कहाँ मिलेगा पता नहीं, मतलब हम जन्नत के किस हिस्से में होंगे पता नहीं, आप तो बहुत दूर होंगे। आज तो हम जब कभी भी हमारा दिल जी चाहता है हम आते हैं और आपको देख लेते हैं, और अपनी मोहब्बत को यानी मोहब्बत की तस्कीन पाते हैं हम। आज हमारा दिल बेचैन होता है आपको देखने के लिए, तो हम अपने काम काज छोड़कर भाग के आते थे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास सहाबा, और एक नजर देख लेते और खुश हो जाते। सुभान अल्लाह। तो मेरी बहनों, इस सहाबा ने आकर कहा कि अल्लाह के रसूल आपको जब हम चाहते हैं तो यहाँ पर देख लेते हैं, लेकिन जन्नत में जब आप जाएंगे तो आप पता नहीं कहाँ किन दर्जों पर होंगे, बड़े बड़े दर्जों पर, और हम कहाँ होंगे पता नहीं, तो हम आपको कैसे देखें तब। तो सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, उनकी इस अदा पर, उनकी इस बात पर अल्लाह ताला ने ये आयत नाजिल कर दी, वमन युति अल्लाह व रसूल, जो भी इताअत करेगा अल्लाह और उसके रसूल की उसके लिए खुशखबरी है, सुनो फाउलाइका मअ अल्लज़ीना अनअमा अल्लाह, अल्लाह उनको ऐसे लोगों के साथ रखेगा जिन पर अल्लाह ने इनाम किया। अब हम रोजाना दुआओं में मांगते नहीं, क्या मांगते हैं? इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम। पॉइंट नोट कर लीजिए, अल्लाह ताला से हम ये दुआ करते कि अल्लाह ताला हमें उन लोगों का रास्ता बता जिन पर तूने इनाम किया। अब यहाँ पर जवाब है कि कौन सा रास्ता है वो, अनअमा अल्लाह, किन पर अल्लाह का इनाम हुआ? नबीन सिद्दीकीन शुहदा सालिहीन पर हुआ है। तो ये बड़ी प्यारी आयत है, इसको भी याद कर लीजिए, बहुत बेहतरीन है। अल्लाह कहता है ज़ालिका फ़ज़लुल्लाह, ذَلِكَ الْفَضْلُ مِنَ اللَّهِ, یہ اللہ کی طرف سے, فَا بِاللَّهِ عَلِيمًا, اور اللہ کافی ہے علم والا, اللہ کافی ہے علم والا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسی پیاری رفاقت نصیب فرمائے, اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ کثرت سے ہمیں اطیع اللہ واطیع رسول کا منشا ادا کرنے والیاں بنائے, اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کے ایک ایک حرف کو بدرجہ اولا سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ہمیں توفیق دے اللہ کہ ہم اسی کو اپنا راہ راست کا ایک گائیڈنس سمجھ کر ہم چلے انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اللہ تعالیٰ ہمیں یہ فضل عطا کرے۔ اللہم آمین یا رب العالمین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔